दुनिया की सबसे तीखी मिर्च है वो काट लिया तो पसीने पसीने हो जाएंगे। जब चोरी होने पे मुझे खुशी हुई है तो लड्डू ही बांटूंगा ना, या फिर तुम्हें बांट दूं? क्या चोरी हुई है? मेरी बीवी चोरी हो गई। सुन ले गारे आग लगे दुनिया में जो तू मेरी हो जावे। माँ मुझे सब दिखाई दे। जूस पिला दो मौसमी का, मूड ऑफ है मेरा, जूस पिला दो। वर्ल्ड का सबसे बड़ा प्लेयर कौन सा है? विराट कोहली। बाबर आजम। बाबर आजम से बड़ा प्लेयर ही नहीं है कोई। क्या कर दिया? तो मेरा बड़ा है। तो आज हमारा खेत से कमाई करने का पहला दिन, तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने पहले दिन ही 15 लाख रुपए कमा लिए क्योंकि मैंने खेती बेच दिया। इतना चुभने लगा हूँ सबको। So guys, if you enjoy the video, please don't forget to like and subscribe and share the video. Thank you.